आजकल वातावरण में अचानक से बदलाव आ जाते हैं। इसकी वजह से खांसी, सर्दी, गले में खराश ऐसी अनेक समस्याएं आ जाती है। यह हमारे शरीर की रोग प्रतिकारक शक्ति को कम कर देती है। इससे थोड़ी बहुत मात्रा में सुरक्षा पाने के लिए मैं आपको एक घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूँ। इसके लिए हमें अदरक, तुलसी के पत्ते, अजवाइन, काली मिर्च, दालचीनी, लौंग और लेमन ग्रास इन चीज़ों की ज़रूरत होती है। यह काढ़ा बनाने के लिए हमें गवती चाय यानी लेमन ग्रास की 2 पत्तियाँ, अजवाइन के 2 पत्ते या बाजार में मिलने वाली अजवाइन 1 चम्मच ले, 6-7 तुलसी के पत्ते, 4 काली मिर्च, दालचीनी का 1 टुकड़ा, 5 लौंग और अदरक का टुकड़ा ले। अगर इनमें से कोई भी एक चीज ना हो तो भी चलेगा। उसके बाद इनको पानी से धो ले। अब एक बर्तन में 4 गिलास पानी ले। गैस ऑन करके बर्तन उस पर रखे और सभी चीजों को एक एक करके बर्तन में डालें। थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी हल्दी भी डालें। और उसको उबालने के लिए छोड़ दे। जब तक ये आधा ना हो जाए तब तक उसे पकाए। पकने के बाद गैस को बंद करें। काढ़ा पीते समय वो गर्म होना चाहिए। यह काढ़ा आप रात को सोते समय पी सकते हैं। हमने जिन जिन चीज़ों का काढ़ा बनाने के लिए इस्तेमाल किया है वो हमारे लिए बहुत फायदेमंद है। अदरक को सर्दी से बचाने में सबसे अधिक कारगर माना जाता है। यह सर्दी पैदा करने वाले बैक्टीरिया को खत्म करने के साथ साथ सर्दी फिर से आपको परेशान ना कर पाए यह भी पक्का करती है। सर्दी, जुकाम व श्वास नली से जुड़े रोग वो शरीर में आई सूजन को भी तुलसी के पत्ते की मदद से ठीक किया जा सकता है। अजवाइन की तासीर गर्म होती है, इसलिए आमतौर पर खांसी जुकाम में इलाज के तौर पर उपयोग किया जाता है। सर्दी खांसी के लिए काली मिर्च का सेवन प्राचीन समय से किया जा रहा है। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो आपको सर्दी खांसी से राहत दिलाने में मदद करते हैं। दालचीनी में एंटी माइक्रोबायल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण मौजूद है। ये गुण सर्दी खांसी से बचाव करते हैं। सर्दी खांसी जैसी आम समस्या के निवारण के लिए भी लौंग का एक कारगर घरेलू नुस्खा है। लौंग में एंटीबैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी फंगल, एंटीऑक्सीडेंट और एंटीसेप्टिक
गुण पाए जाते हैं जो सर्दी और जुकाम से निजात मिलाने का काम करते हैं। लेमन ग्रास में विटामिन सी भी होता है जो बंद नाक, फ्लू और ब्रोंकाइल अस्थमा जैसे अन्य श्वसन विकारों से राहत प्रदान करती है। यह उपाय बस जिनको नॉर्मल सर्दी खांसी या गले की समस्या हो उनके लिए है, और ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो तुरंत डॉक्टर की सलाह लें।